हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं सिद्धू नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। मेरा हर लम्हा चुराया आपने, मेरा हर लम्हा चुराया आपने, आंखों को एक ख्वाब दिखाया आपने। हमें जिंदगी दी किसी और ने, कि हमें जिंदगी दी किसी और ने, पर प्यार में जीना सिखाया आपने, पर प्यार में जीना सिखाया आपने।